आज तो कोई मेरे को शागिर्द फसा कोई मोटरसाइकिलों का काम भी नहीं करेंदा ना मेरी सब्जी विकती है फट्टे ते भुख मरदा पिया अल्लाह मेरा कोई आज तक कमला फसा मोटरसाइकिल वाला हालांकि मैं जिंदगी च अपना मोटरसाइकिल जोड़े ते माड़ी गाड़ चाह के बैठा काबिल मिस्त्रियां मैं कोई कमला मिस्त्री ना गाजरा इंदा मेरिया गाजरा दा ये हाल थी गए मटर देखो जी मटर फुकीज फुकीज इन थी गन मैं क्या करा चल ना आज तो कोई मेरे को फसाते मैं सीधा 5000 ले सऊदे को अल्लाह की तो को मुर्गा फसा तो आंदे सलाम अलैकुम वालेकुम अस्सलाम जी मरना थी भी के जी मिस्त्री है तो पेट्रोल ज्यादा पींदा ते पिछला व्हील इंदा धड़क मरींदा है मटर 30 रुपए किलो हैं मटर 30 रुपए किलो ओए मरना थी भी मैं ते को मोटरसाइकिल आखे मटरा दा नहीं आखा नहीं गाजरा ये साइड ते टांग देने मटर वो साइड ते को टांग देने ये को मसला है ओ मरे ए पेट्रोल पेट्रोल ज्यादा पींदा है पेट्रोल पेट्रोल हां देखा कोई मसला ए धड़कदा है न धड़क सी तू इवें कर अड्डे तू चक्री ला मैं तेरे आंदा तेन फिट करे ना चौकी देर लग सी 5 मिनट लग सन अच्छा ठीक है कुला देते ठीक मैं आंदा पिया ठीक अल्लाह मेरा रोज ही आ गई रोज ही मैं करन मोटरसाइकिल पड़ा यार आहा न पीसी पेट्रोल न चल सी आहा हा हाँ ए हुण जुड़ई आधा बताई जाने पेट्रोल ज्यादा पींदा पेट्रोल तू न चला तो पेट्रोल पीसी किनू टायर भी बिरकदा हाय हाय ओ बंदोबस्त करा सारी जिंदगी टायर न बिरके इमे मैं को नहीं आते मिस्त्री हाय हाय हुण आवा डे इदे कोलू पैसे मंगदा ए इत्थे आवाज किरे गए तरीके बन गई है ओए डोरा आई कुछ सेट कर खड़ाई ए फेटे तू किक मार के देख को स्टार्ट थी वैसी मैं आधा दाने दे चेक कर मैं कोई आम मिस्त्री हां वाह भाई वाह ओए मरना थी भी है तो स्टार्ट ही हुन नहीं थींदा ओ पैसे दे पहले इधर पेट्रोल ता के घाट पीवे पेट्रोल घाट पीसी स्टार्ट तक कर दे पहले पैसे पहले दे पैसे डरता है कि पेट्रोल ज्यादा पी दे तो मैं ओ इलाज की तो स्टार्ट ही ना थी सी पीछे धक्का लगा के चलाई रहा ये मैं मोटरसाइकिल जुड़ा बनाया भना बनाया तेरे को ओए मरना यार। थी इंशाल्लाह ते कख न रावी इतने के कर खड़ा है जो स्टार्ट ही शुरू नहीं थींदा ओ तू टेंशन ना कर मैं ते इंजन वाले पुर्जे काट के दन सारे क्यों पेट्रोल ता के यार ज्यादा पींदो पेट्रोल ना पीसी तू पैदल चल के तो बदर आ बंद कर लो पैसे ता दे परा वेंदा के नहीं ओ वेंदा हेलो ए दुकानदार ये वाह भाई वाह आगे खराब कर सकते ओ यार ते आप के पेट्रोल ना पीवे कमाल वाली गाल है यार अजीब बंदे आंदे पर कोई समझ नहीं आती था मेरी रोजी चाटे ये मेरी गाजरा वेख मैं दिया ना आज गाजरा इन्ना तो मैं 20 रुपए किलो लहसन जो गिनन को या बड़े ता गिन गिनो ताजी सब्जी परसों परार दी सब्जी हाय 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 अल्लाह मेरा कोई आज तक कमला बंदा फसा एक आए ना मुराद मोटरसाइकिल जुड़ा के लग गए मनु पैसे ही नहीं दिते मैं क्या करा ते किडे वन्या अल्लाह अल्लाह की तो कौन आया उधर खैर ना लाया बते कोई पश्तून आप लग दाते 6 महीने थी कर कोई
खैर चंबलता नहीं। अस्सलाम वालेकुम सलाम। सेहत वालेकुम तबीयत सलाम। जोड़ बराबर था। हाय सेहत तबीयत जोड़ बराबर था। नहीं गोड़ को नहीं माल्टे पैन किन्नो तेरे माल्टे जलील इंसान आद पस्से मुरान दे सही सड़े दा। नहीं तो माल्टे डेढ़ डिवर्शन द रोड पस्से रे डेरे जलील इंसाना। नहीं नहीं खान तू मेरे को सेब घेनो मत कश्मीर दा तोहफा ही तोहफा। ला मड़ाई न उखरे दिमाग मड़ाई न उखरे। क्या आता पे तू मैं तो तेरी समझ ही नहीं आई। और डेर गड्डी खराब था दा मड़ाई न उखरे डेर दिमाग खराब था। नहीं करारे नगर खान जी में तेरी तबीयत तेरी मुझे न सहलिया पेन सेब खा ता तूरे गाजर खा, कंडी अम्मा गवम मटर दतरा राशे खा। दा उवेली राशा। हाँ एक तो मैं दो रात नहीं जो कोई बलाल बत्ता आ गया। जाते जाते नहीं नट मेरे को नहीं होंदे। ओ यार गड्डी खराब हो गया गड्डी ए जोड़ना है गड्डी खराब है जोड़ना है। ओए सेब दा को त्रेजा कर दे ते जे मैं को मशीन लाई बैठा था कुछ जूस काट। यार ये गड्डी है मेरा गड्डी है कपड़ा भी चाहिए कपड़ा गड्डी बहुत खराब है कच्चे दे विच इंज पेछा मरेंदा है ना। नहीं मेरे को खान बेया कोई नहीं अपना तू ही को आए कि तू आए। हेलो ओ बड़ा एक गड्डी है ना एक हाँ। गड्डी देता पिया ए टायर हाँ। नहीं पिछला वो टायर इधर नाल वाला वे पिछला ए टायर है ए टायर है हां ए इंजन हल दा कच्चे दे विच कपड़ा भी चाहिए है हां हल दे सारा डाय वेंदा खराब थी वेंदा बस कपड़ा गिंदा कोई नहीं। अच्छा हां जड़ के ते कोई मैं सेट कर दे सेट कर दे। हां गाजर खासी नहीं गाजर नहीं खांदा हां हम रोटी खासी। अच्छा तुम बैठो हाँ हम चाय पीता है चाय नहीं- तुमको नहीं देता। बैठो गड्डी तुम, तुमको चाय नहीं गड्डी देता। बनाओ पहला गड्डी बनाओ। यार खान बाय बाय किथा रखा मुजार किथा रखा आवान लैंदा मैं खान दी खलड़ी आ जा या जा खान खुदा दा बंदा ये क्या करना। ओए खान या जा फड़केंदा ना मोटरसाइकिल था। हाँ हाँ ए तू गेंदा में काट हाँ ये टोटा वखरा कर गिनसी हाँ इथे रखे कपड़ा हाँ इथे बैठ हाँ ये मोटरसाइकिल तुम्हारा पेट चलसी हाँ आधा टायर भी काट ले। वो चल सकी। ओए पागल आधा टायर जब नहीं होगा हाँ आधा सीट नहीं होगा हाँ तुम्हारा खर्चा कम होगा पेट्रोल भी कम पिएगा। लाख लानत डेरे जलील इंसान वकट सी तो कपड़ा की तरह सी खान पासी की ता सटेरन किथू ना पेसी खान। एक तो खान को समझावना तहसील कुकड़ को पिंजरे तित्ता रले पावना बराबर है। ऐथे तू कपड़ा रखसी हाँ ऐथे तू बस हाँ ये जावे सी कट्टी। हाँ एक तो मोटरसाइकिल तुम्हारा हो जासी छोटा हाँ इधर से मैं इसका रैम भी काट लूंगा और टायर भी काट लूंगा। ओ नहीं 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 नो पता नहीं कैसा मिस्त्री यार पक्के कट्टे खान पाएगी। तू परे थी ना मैनू ये तू कटो ले कटना नहीं इथे कपड़ा रखसी यार इथे मत इथा बासी ते कपड़ा रखसी इथे खान हवा लगसी। यार खान तू आते नहीं पेचा खराब ओ मोटरसाइकिल। चल ए खराब करेंदा ये जोड़ो ये वाला हाँ हाँ तू इसको उधर बैठो ना यार इधर ना बैठो मत बैठो। इन जोड़ के जैसा सारी जिंदगी याद रखसी नाम रात परा देखें परा। हाँ ये तक ओए ये क्या करना पिया ये क्या करना पिया यार खार गाल सुन गाल मोटरसाइकिल बन के बला मत लग तू इंज कर मेरी गाल सुन खान मैं एक तो डोरा हाँ चल प्याज लेके तू चला जा। वो प्याज नहीं मेरा गाड़ी जोड़ो मैं उधर कपड़ा रखा है वापसी बन के कपड़ा भी यार चाहिए। ये खान मट गाड़े था पे हाँ ये तुमको लग जाएगा 3000 का लेगा। क्यों माडी गार्ड सोने दे। और यार बात हमारी सुनी ये पुराना है ये नया वाला है, ये नया। नया वाला ये खुपा सारा गला पड़ा ये देखे ओए ये जापानी है खान। हम इसको बनाते तुम मोटरसाइकिल बना बोलो जल्दी तुम इधर मत हमारे काम में दखल नहीं दिया हम करो। तुम्हारा काम में नहीं है। पागल मत्था आगे समझ का नहीं आती पठान के बला मत्थे लग गई मेरे ता हमरा तक मैं बड़ा के जैसा डीपी ला के वो पछतू दन मिस्त्री पता नहीं चबल तो बच्चे क्या करेला पिए
चप्पल हो कैसा मिस्त्री है सीट बनना दर्ज क्या है इसको खोलो ओए इसको यार इसको सेट करना है इसको ये तार ही टूट दिया है तुम्हारा कैसा मिस्त्री ओ मैं समझ लगे नंबर प्लेट ते ना पीछू का ठोक गई ते डिंगी थी गई ओ यार अब पीछू ठोके पावे आगू ठोके तू मैं टायर बना सकते बना दे टायर नहीं बनाई दी पंचरे वाह कैसा मिस्त्री है पता नहीं के भला है तक वाह ये टायर है ना ये कच्चे दे विच विंजन पेछा मरे दी हां हुन 60 बाजोर खान होता बेफिक्र थी कि तू बाहर हां इसनु क्या करे ना ये कैसे खान उधर बैठो मैंने तुमको कहा ना बैठो उधर क्या है यार मैं बच्चे ये कैसे ये क्या है कैसे अभी हम इसको काट के इसका चूड़ी बनाएगा छोटा करेगा इसको सही सड़ाया था सही सड़ाया था राम रात पता नहीं कितु कितु आवेंदे हाँ इतो भी ना कट वो खान ये आगे खराब कर देते मेरा मोटरसाइकिल ही मिस्त्री से गलत है ये तो फट्टा है सब्जी वाला तू ही को तेनु कहां क्या बोले थे मेरे को समझ नहीं आई वो तू कहना शकर दे तू दराने मिस्त्री दा शकर दे कहना शकर दे केड़ा पागल अदनाना मिस्त्री इधर कहां से आया अदनाना मिस्त्री वो तो है ही पागल मैं पागल लगता वो हूं बड़ा आपको। अच्छा मिस्त्री है हुन ताजा शादी कीता है वो उससे बड़ा बहुत चंगा बंदा है वो हाँ कभी उससे मोटरसाइकिल उसको- एक भी ठीक नहीं हुआ उसको टायर अगला आको तो शीशा जोड़ देंदा बहुत चंगा मिस्त्री वो है मुझे उसका पता है खान होता पता है मैनू वैसे थे घर दुकान बनाई स्पेयर पार्ट नहीं मिलता ए बंदे ही पागल ये है खान ए अगे दी मेरा जमान। मोटरसाइकिल खराब कर सटा सी अगे हाथ यार सही से मोटरसाइकिल बना देंदी तो ठीक नहीं तो खान वही दिए यार ये गलत काम यार है तू खान- को चूड़ियां थे केड़ा चूड़ियां लगदा यार इथे चूड़ियां ओए लगदा खान खान ए देख खान कैसा चूड़ियां बनादा पिया यार देखता खान अपना मुंह ले कर इले कर मुंह पठान ऐसा चन्ना दा हाँ। पठान है अपना मोरीटे पता का भूं वाला ट्राली रखा सटील वाली बाल्टी यार तेरे मुंह है खान बुथाड़ी डेरी खाना पठान है सारे हाथ से जरा सी में कोरोना लग वैसी पर उठ जोड़ मोटरसाइकिल बना यार खान ये कुछ ईमानदारी दी दस से धाता कडाना है मैं कोई पंजी जाड़े हो गया मैं घर से निकले कपड़ा भी चेंदी आज घर वैसी तो एक साल का भी नहीं मानता तुम ना आया हो नाम ना आया लेकिन वो कपड़ा बेचती है ना तुम मोटरसाइकिल बनाओ हम ईद आया गया सीजन है कपड़े का ठीक है फिर हम टेंशन नहीं लेना का है उधर जाकर बैठो उधर इधर हमारे सर पर मत बैठो वो यार खान है बर्बाद कर सके सी स्कूटर अगे मेरा खराब कर सकता सी वो ये क्या करेंदा पिया ओए। बंदा है कौन है जानवर ये बंदा है कैसी एक ता पठान नल वास्ता इल्ला नाने के तेरे द्रोगी कुकड़ार मुंह है कुकड़ार ओए मैं नु कटे सादा बना सा और मिस्त्री मैं आके तू है हो अरे तू सीधी रे साहब मिस्त्री चंगा बना गिंदी नहीं ये तो रेड़ा ये तो फट्टा लेंदा है सब्जी ओ वाला यार ये पैसे नहीं देते मैं इधर मोटरसाइकिल ही नहीं बढ़ाया ये बंदई में लालची जी है ओ खान ओ मेरा मोटरसाइकिल ओ खड़ा है कि मेरा मोटरसाइकिल इस खराब कर सकता है वो नहीं खान नहीं पहले तो खराब है मेरे को लाए मैं आके मिस्त्री दनान तक जुड़ा ऐसा के हाँ मैं आके हाथी ना लेंदा बेदरा परे तो बल हुन तेरी गड्डी में बनवे ना पिया ते ए जान के आख ले भाई मिस्त्री मेरी गड्डी बनाए ते इनु छोड़ देवे यार सही सही मोटरसाइकिल बना दे हम कपड़ा भी चेंज दिए निकली के बाल बच्चों ने तो रोज कमा टेंशन न कर खान मेरे जींदे तू पिन से अगे कारोबार करे दे हां वो तो पिन सी मेरी गारंटी है तुम्हारे को साडा फलूते भी होसी तू दुकान ते न होसी तू सागु पिन तू पिछु पिन हाँ तू सब रख एकता हाँ एक दफा खान एक मिनट खान तमेनु सब्जी वाली कोई गाहक नहीं लगाओ ओए खान एक क्या करें दी ओए। ये देख ओए ए तू कौन है तू बाकी बनना नहीं मनेदा मैं पिस्तौल कर दूंगा ओए खान गाल सोण खान नगर बीच को रेंट बदे होते नहीं मैं मारा पिस्तौल में तेरा दुनिज फायर मरे दी मोटरसाइकिल क्यों बंद हुए है गाला खराब गाल क्यों छोड़। सारा ते आके टायर भिरकना है पिछला आखे हां बात हुन मैं बंद कर खलाए ये खान अगे मेरा मोटरसाइकिल इस खराब कीता है
मारो इसको मरेंगे सब ये वाह भाई वाह। इसको मारो मिस्त्री ओए हमको 10,000 रुपया दो, हमने तुम्हारा मोटरसाइकिल ये बनाया। 10,000 रुपया सुबह वाला पैसे दर कम ना निस्तर खुली मुंबई मैदान कड़ी खलास था ओए खान 10,000 रुपया दे में घंटा लगा रहे तेरे प्यू दा मुलाजिम ना मड़ाई उखरे ना चाय उखरे ना खुदरी से सुनवा इतने में ऑटो लाई बेटा। इंद्रना मुंबई मैदान कड़ी खलास ओ हेलो खान, ए थे में स्त्री दे तू डेरे दे खले 10,000 काट। मैं पिस्तौल मैं मरे दा हुने वाह वाह एक मिनट सही कोई मुको गाल हां मैं मोटरसाइकिल गिदी में मैं ओ पैसे हेलो ना खान ना मन्या दिसाई इतने 10,000 रुपया रख। तेरे को मैं आखा है ना भाई ये मोटरसाइकिल खराब कर दे, मैं ऐसी तेरी बात थाली तू की नहीं नहीं मानेगा। क्योंकि जो भाई ये मेरे पैसे को कितने बोल जी दे। मोटरसाइकिल बड़े ही कोई नहीं बंदी खड़ोते हैं सारे ये ओए खान था ठहर ना फिर के मैं ठहर बंद कर देते तुम्हारा सेट बड़ा था हमने तो छोटा था। यार हम गरीब आदमी रोज ही करे सी कि ना करे सी मैं तो तेन पहले मना कीता है, कुर्बान थी वहीं। खान इधर पैसा निकालो वरना मैं मैं तुम्हारा पैसा थोड़ा नहीं से देती, दांत मैं तोड़ मोटरसाइकिल में चेक कर वैसे मैं ये पैसा मैं एक नहीं टक्का भी जाएगा। नहीं दे दिया हम पठान लोग हम जिद करे सी पैसा उको ना दे इधर से नहीं लेकर अपनी गड्डी जा जाएगा। अपना सामान कुंजो ए खान कुंजो अपना सामान हेलो अपना चिकड़ा मिकड़ा लाओ नहीं लाते हम नहीं लाते। हाँ तू पंजाबी मेरे नाल थी हम इसको मिस्त्री को मरे सी भी सही हाँ, गड्डी ए खान 10,000 रुपया देकर जाना। 10,000 में मुंह ते हाथ रट भी ए खान 10,000 दो। मैं अपना हाथ से बिस्तर में कुंज के वैसी हाथ से वो निया जुड़ाया ना लाख दी लानत देते थे ते थे भी लान जिनकी रोंदारा से वैदारा एडे चंद्रे गाक लगे लून एक भी काम नहीं करा गया। अच्छा लग रहे सी कोई ब्याह फसी हाँ पर गाजरा मूलियां तो गिन गिनो बैठे तेरी काश ही ने विकसी इंजे बैठा इधर वाह